जब इंसान की जिंदगी की आखिरी घड़ी आती है तो दुनिया की हर आवाज धीरे धीरे खामोश हो जाती है। उसी सन्नाटे में 5 फरिश्ते उसके करीब आते हैं। पहला फरिश्ता बहुत धीमी आवाज में कहता है, मैं तेरी रोजी का जिम्मेदार था। मैंने पूरी जमीन छान मारी, हर दरवाजा देखा, लेकिन अब तेरे लिए इस दुनिया में रोजी का एक दाना भी बाकी नहीं रहा। दूसरा फरिश्ता आगे बढ़कर कहता है, मैं तेरे पानी पर मुकर्रर था, दरिया, कुएं और समंदर सब देखे, मगर तेरे नसीब का अब एक कतरा भी नहीं बचा। तीसरा फरिश्ता भारी आवाज में बोलता है, मैं तेरी सांसों पर तैनात था, अब पूरी फिजा में तेरे लिए एक भी सांस बाकी नहीं रखी गई। फिर चौथा फरिश्ता सामने आता है। वह अमलनामा खोलता है और कहता है, यह रहा तेरी पूरी जिंदगी का हिसाब, तेरे हर नेक काम और हर गुनाह का रिकॉर्ड। इंसान शर्म से इधर उधर देखता है, जमीन उसकी आंखों में चुभने लगती है, मगर अपने आमाल की तरफ नजर उठाने की हिम्मत नहीं कर पाता। आखिर में 5वां फरिश्ता मलिक उल मौत आगे बढ़ता है और सख्त लेकिन इंसाफ भरी आवाज में कहता है, अब वक्त पूरा हो चुका है और उसी लम्हे रूह जिस्म से अलग कर दी जाती है।